जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल आत्मविज्ञान में स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में टाइपिंग लेसन 4 के बारे में। और एक मेरे पास कुछ वीडियो में कमेंट आए थे कि सर मेरी टाइपिंग स्पीड बढ़ नहीं रही, तो उसको भी मैं इस वीडियो में कवर करूँगा। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूँ आपका अपना अभिजीत पाठक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो अपना प्यार जोड़ दीजिएगा, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करके। चलिए अपने कीबोर्ड की ओर चलते हैं और आपको डिटेल से समझाते हैं। तो दोस्तों हम अपने कीबोर्ड पर आ चुके हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने टाइपिंग लेसन 1, 2 एंड 3 नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके आप वीडियो को वॉच कर सकते हैं। क्योंकि सबसे पहले आपको बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो एक बार मैं आपको यहाँ ब्रीफ दे देता हूँ। सबसे पहले मैंने टाइपिंग लेसन 1 में होम रो की प्रैक्टिस बताई थी, इसकी टाइपिंग लेसन 2 में अपर रो की प्रैक्टिस बताई थी एंड टाइपिंग लेसन 3 में लोअर रो की प्रैक्टिस बताई थी। तो अब इस टाइपिंग लेसन 4 में हम लोग कवर करेंगे कि स्पीड कैसे बढ़ाना है। जो लोग अपनी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनकी स्पीड नहीं बढ़ रही, तो सबसे बड़ा रीज़न क्या है? फिंगर पोजीशन। आप अपने फिंगर को क्या कर रहे होगे, कोई भी वर्ड जब टाइप कर रहे हो तो फिंगर होम रो से आप इधर उधर कर दे रहे होगे। आपकी जो उंगलियां रेस्ट करेंगी वो होम रो पे ही रहेंगी। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। जैसे देखिए मैं राम टाइप करता हूँ, आर। देखिए मेरी फिंगर आर पे कौन सी जा रही है, जो मैंने आपको टाइपिंग लेसन 1 में बताया था कि कानी उंगली से क्यू दाबना है, रिंग फिंगर से डब्लू और मिडिल फिंगर से ई और इंडेक्स फिंगर से आर। तो देखिए मेरी आर राम दाबने के लिए आर मेरी कौन सी जा रही है, आपका इंडेक्स फिंगर आर, ठीक है। अब मैंने आपको अब ए की प्रैक्टिस करनी है। ए की प्रैक्टिस जो कि हमारा ये आपका होम रो में है, तो ए के लिए कानी उंगली के लिए मैंने बताया था ए। तो देखिए ए मेरी भी यही उंगली जा रही है और एम इधर से मैंने लोअर रो की प्रैक्टिस मैंने आपको भी बताई थी, तो उसके लिए मैंने आपको बताया था कानी उंगली से डॉट, ठीक है, आपका रिंग फिंगर से कॉमा और एम से मिडिल फिंगर से एम और इंडेक्स से एन। तो देखिए राम के लिए मेरी कौन सी उंगली जा रही है, ये देखिए जो मैंने आपको बताया था मिडिल फिंगर राम। तो सबसे बड़ा रीज़न यही है, कोई भी वर्ड आप जब टाइप करते हैं तो आपकी फिंगर की पोजीशन यही रहेगी उस वर्ड के लिए। कोई भी जैसे आपका कंप्यूटर, तो उस वर्ड के लिए स्पेसिफिक वही उंगली उठ के जाएगी उस की पे जिस जो आप प्रैक्टिस करते समय जो फिंगर अपनी उस वर्ड पे ले जा रहे थे। जैसे ए एस डी एफ ये उठ के जी पे जाता था, तो अगर ए हमको दाबना है तो ए के लिए मेरी यही फिंगर बनी हुई है, डी के लिए दाबना है तो डी मेरी इसी फिंगर पे जाएगी, ठीक है। तो इसलिए स्पीड नहीं बढ़ती। जैसे आपका इंटर, तो ये देखिए मैं एक और एग्जांपल देता हूँ। इंटर, तो ई के लिए देखिए मेरी मिडिल उंगली जा रही है जो मैंने प्रैक्टिस में बताया था, ई। एन मेरी देखिए ये कौन सी जा रही है आपका, ये देखिए आपका ये इंडेक्स फिंगर जा रहा है ना, एन। टी देखिए, टी के लिए मैंने आपको कौन बताया था, ये क्यू डब्ल्यू ई आर और आर उठ के टी पे जाता था, तो ये देखिए टी है। तो सबसे पहले आपको इसी की प्रैक्टिस करनी है। पहले आप अच्छे से होम रो की प्रैक्टिस कर लो, अपर रो की, लोअर रो की प्रैक्टिस कर लो, ये सारे वर्ड याद हो जाएंगे। अब आपको सबसे पहले कीबोर्ड पे नहीं देखना है, ये भी एक रीज़न है स्पीड ना बढ़ने का, ठीक है। अब आप अपने मन में 3 टाइप के वर्ड, कोई भी वर्ड सोचिए और अपने मन से टाइप करिए। जैसे कैट, सिर्फ उसी फिंगर को उस की पे ले जाइए जो पार्टिकुलर उस फिंगर के लिए बनी हुई है ना, उस की के लिए बनी हुई है। तो सी ए टी, ये देखिए, ठीक है। अब जैसे मैं आपको बताता हूँ अम्ब्रेला, तो यू हमारा, ये देखिए यू में इस उंगली से उठ के जा रहा है अम्ब्रेला। जैसे अम्ब्रेला, तो यू देखिए मेरा इस उंगली पे उठ के जा रहा है यू। एम कौन सा जा रहा है मेरा, ये देख रहे हैं आप। बी मेरा जा रहा है ये। आर मेरा जा रहा है ये। ई मेरा जा रहा है ये मिडिल फिंगर जो मैंने बताया। डबल एल देखिए, सेमी कॉलम एल, डबल एल और ए, ये जा रहा। तो बस यही स्पीड का है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ टाइपिंग अपने में। देख रहे हैं आप, तो यही होता है। जैसे इंटर, ये देखिए, तो मैं इतनी तेज़ मैं क्यों कर रहा हूँ कि मुझे प्रैक्टिस है, मेरी वही फिंगर जा रही है। जैसे ई एन टी ई आर, मेरी देखिए मेरी जो फिंगर है रेस्ट कर रही है होम रो पे ही है, बस वही फिंगर उठ रही है उस की के लिए जो मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए बताया है। सिर्फ वही फिंगर उठनी चाहिए, बस इतना याद रखिएगा। और आपको कीबोर्ड पे नहीं देखना है, इससे आपकी टाइपिंग, इसको प्रैक्टिस करिए, देखिए आपकी टाइपिंग में 100% बढ़ेगी। ये मेरा गारंटी है आपसे, वादा है आपसे, आप करके देखिए एक बार।
चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो अपना प्यार जरूर दीजिएगा, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करके। धन्यवाद दोस्तों।